ये सब बाइक के इंडिकेटर है, अलग अलग कलर के बाइक के इंडिकेटर्स हैं। ये अलग अलग कलर के बिल्कुल जलते हैं। एलईडी है। जो बैटरी है वही 12 वोल्ट बाइक की बैटरी लेंगे, लेकिन क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है, क्योंकि एलईडी है, लॉन्ग लाइफ तक चलेंगे और बिल्कुल सस्ते भी है। इनकी कीमत की बात की जाए, मात्र 40 रुपए की कीमत में एक इंडिकेटर है। यदि दो की बात करी जाए तो 80 रुपए का ये दो इंडिकेटर का जोड़ा है, और रंग बिरंगे इंडिकेटर है। आप अपने बाइक के पीछे लगाइए, एंजॉय कीजिए, और बिना इंडिकेटर के बाइक मत चलाइए। ये देखिए, एक हमने ग्रीन निकाल करके जलाया है, तो दूसरा रेड निकाल करके जलाया है। इस तरह से आप अपना कलर चूज करके, यदि कहीं धुंध हो, कोहरा है, तो ऐसे में दूर से भी दिखाई देंगे। ये इंडिकेटर अपने बाइक की सेफ्टी के लिए अच्छा है। और आप यदि राइट लेफ्ट कहीं भी टर्न लेते हैं, क्योंकि बल्ब जो आता है वो जल्दी खराब हो जाता है। देखिए, ये दूसरा AA न्यूज पर आप देख रहे हैं, ये हेयर ड्रायर है। हेयर ड्रायर है, सर्दी में आपके बाल गीले हैं तो किसी भी तरह की ठंड जुकाम की शिकायत ना हो, या आप जल्दी में है, आपके हेयर को ड्राई करना है, तो आपको उसके लिए काफ़ी अच्छा है ये। और कीमत की यदि बात की जाए तो मात्र 250 रुपये इसकी कीमत है। रिजल्ट भी काफ़ी अच्छा है। ये इंडिकेटर का जो आइटम पहले दिखाया गया है, दूसरा ये जो हेयर ड्रायर हम दिखा रहे हैं, ये दोनों अत्री इलेक्ट्रिक एंड इलेक्ट्रॉनिक्स मेन बाजार है, नथुपुरा, दिल्ली 84 में। वहाँ पर है ये सब हम देख रहे हैं। आप यदि आसपास रहते हैं नथुपुरा के, बुध बाजार के, तो आप अत्री इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स से ये सब खरीद सकते हैं। ये आपको चलाकर भी दिखाया जाएगा। ये देखिए, काफ़ी अच्छा हेयर ड्रायर है, काफ़ी हैवी फैन इसमें लगा हुआ है, बटन है, और 2 रेंज में आप इसे चला सकते हैं। बटन के अंदर फर्स्ट और सेकंड, हाई लो। यदि आपको धीरे धीरे चलाना तो आप लो पर चलाइए। आप अकेले फैन भी चला सकते हैं, और हीट के साथ भी, गर्म हवा के साथ भी आप इसके फैन को चला सकते हैं। दोनों ऑप्शन है। काफ़ी बेहतरीन रिजल्ट है। तो आप AA पर देख रहे हैं ये हेयर ड्रायर, काफ़ी बेहतरीन रिजल्ट है। ये देखिए, हवा जिस पन्नी में ये डला था उसी पन्नी को उड़ा रहा है हवा में। हवा का प्रेशर काफी अच्छा है। देखिए, वारंटी कार्ड भी नीचे उड़कर गिर गया है हवा में। इस तरह के आइटम आप AA न्यूज पर बीच बीच में देखते रहते हैं। इससे पहले भी कई तरह के इस तरह के आइटम हमने AA न्यूज पर दिखाए हैं। आपने यदि सब्सक्राइब नहीं किया तो AA न्यूज को आप सब्सक्राइब जरूर करें, बेल का घंटी का आइकन